सीखेंगे लेकिन आधा अधूरा काम सीखेंगे। तो वेल्डिंग रॉड के बारे में क्या क्या जानकारी आपको रखनी चाहिए आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। बने रहिए हमारी इस वीडियो में शुरू से अंत तक। मैं हूँ इम्तियाज़, आप देख रहे हैं मैकेनिकल टेक्नीशियन। आइए दोस्तों आज के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वेल्डिंग पर हमने वीडियो बनाया था, आप लोगों ने काफ़ी अच्छा प्यार दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं और वेल्डिंग रॉड के बारे में कुछ जानकारी आपको देते हैं ताकि आपको काम सीखने में काफ़ी हेल्प हो सके। दोस्तों वेल्डिंग रॉड बहुत प्रकार के आते हैं, जहां पर जिस हिसाब से हमें ज़रूरत होता है उस हिसाब से रॉड हम लोग यूज करते हैं। जैसे कि MS का रॉड हो गया,